सब्सक्राइब कीजिए सोनल्स रेसिपी को और बेल आइकन को दबाइए मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनल्स रेसिपी में आप सबका स्वागत है। आज हम एक बहुत ही हेल्दी टी बनाने जा रहे हैं। मेरे टी का नाम है तुलसी टी, जिसमें हम बहुत सारे आयुर्वेदिक चीज़ें डालने वाले हैं। तुलसी में कितने सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारे बॉडी के लिए बहुत फायदेमंद है। आपको इसके बेनिफिट्स नेट पर भी मिल जाएंगे। हम इसमें इलायची भी ऐड कर रहे हैं। इलायची भी बहुत हेल्दी होती है। और जो अदरक लिया है ये भी बहुत हेल्दी होता है हमारे बॉडी के लिए। और जब हमको सर्दी खांसी हो जाए तब हम ये टी पिए दिन में 2-3 बार, तो इससे बहुत राहत मिलती है। तो चलिए फ्रेंड, अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। चलिए तो देखते हैं हमने क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। मैंने लिया है चीनी, लिया है शक्कर, दूध लिया है, चाय की पत्ती ली है। आप कौन सी भी पत्ती ले सकते हैं, मार्केट में कई सारे ब्रांड्स इसके अवेलेबल है। अदरक का टुकड़ा लिया है, 4-5 इलायची ली है और तुलसी के कुछ पत्ते लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले हम दूध एक बर्तन में निकाल लेंगे। मैं सिर्फ दूध की चाय बनाने वाली हूँ, आप इसमें पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं 2 कप दूध लूंगी। मैं ये कप में चाय सर्व करने वाली हूँ, तो मैंने यही कप लिया है नापने के लिए। आपके पास जो अवेलेबल होगा, 2 कप दूध है ये। हम एक पतीली में निकाल लेंगे। अभी हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी ऐड करने के लिए मैंने चम्मच लिया है, एक केक का चम्मच है, ये 1 टीस्पून है। तो मैं इसमें शक्कर ऐड करने जा रही हूँ। 2 कप के लिए हमें 4 टीस्पून शक्कर लेनी है। और चाय की पत्ती हम ½ टीस्पून लेंगे। मैं थोड़ा और ऐड करूंगी, इतना पाव चम्मच। और हम ये पतीली गैस पर रख देंगे। गैस ऑन कर देंगे। इसको थोड़ा सिम रखना है। अभी हम मसाले की तैयारी करेंगे। ये जो तुलसी के पत्ते हैं हमने अच्छे से धो कर लिए हैं। अभी हम इसको काटेंगे। इसको बारीक बारीक चॉप करना है अच्छे से, जिससे हम हरा धनिया काटते हैं वैसा इसको काटना है। इसको मैं अदरक लिया है, इसको ग्रेट करूंगी। इसका हाफ ही अदरक हम डालने वाले हैं। ज्यादा अदरक डाला तो चाय तीखी होती है। तो इसको देखिए, हमने इसको ग्रेट किया है अच्छे से। हम इतनी अदरक इसमें डालेंगे, ये टुकड़ा हम साइड में रख देंगे। और ये जो इलायची है इसको छील लेना है ऐसा। ये इलायची को हम पत्ते में ट्रांसफर करेंगे। इसमें डाल लो और इसको कूट लो। अच्छे से इसको क्रश करना है। इलायची भी अच्छे से क्रश हो चुकी है। अभी हम ये सारे मसाले चाय में ऐड करेंगे। ये जो अदरक है इसको मैं इसमें डाल दूंगी। ये जो पत्ते थे इसको भी डाल दूंगी और उबाल आने का इंतजार करूंगी। और ये जो हमारी क्रश की हुई इलायची है इसको भी इसमें हम डाल देंगे। और इसको चम्मच से हिलाना है ताकि अच्छे से मिक्स हो। मैं थोड़ा गैस फास्ट कर रही हूँ ताकि चाय जल्दी बने। आप इसको बीच बीच में ऐसे हिलाते रहिएगा। हमारी जो चाय है उबलकर ऐसे ऊपर आती है तो गैस सिम करना है और इसको बीच बीच में हिलाते रहना है। 1 मिनट हो चुका है, मेरी चाय उबल गई है अच्छे से और इसको कलर भी आने लगा है। अब देख रहे होंगे पत्ती का पूरा कलर चाय में उतर आया है। चलिए फ्रेंड, हमारी चाय रेडी है। अभी मैं गैस ऑफ करती हूँ और इसको एक कप में सर्व करती हूँ। इसको छन्नी से छानते हैं। चाय बनाने के बाद इसको
इसे छन्नी से छानना है। तो फ्रेंड्स, हमारी तुलसी टी बिल्कुल रेडी है। मैंने इसको अच्छे से सॉसेस के साथ सर्व किया है। आप इसको बिस्किट के साथ भी खा सकते हैं, पी सकते हैं, और कुछ नमकीन के साथ भी। आप ये चाय डेली में भी ले सकते हैं, लेकिन इसको बनाकर इंस्टेंट पी लेना चाहिए। ज़्यादा देर रखेंगे तो ये पॉइजनस हो सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। आप ये मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बाय बाय।